ऐसा समझो कि मूर्छित मूर्छित जीना नरक का निर्माण है, जाग कर जीना स्वर्ग का। जागते हुए किसी ने कभी कोई दुख नहीं पाया, सोते हुए कभी किसी ने कोई सुख नहीं पाया। सोते हुए ज्यादा से ज्यादा सुख की आशा हो सकती है, सुख कभी मिलता नहीं। सुख की आशा में तुम बहुत दुख उठा सकते हो भला, लेकिन सुख कभी मिलता नहीं। जागकर जो मिलता है उसी का नाम सुख है। दूसरे से कोई संबंध ही नहीं है। अगर तुम ठीक से समझो तो दूसरा है ही नहीं, तुम ही हो। दूसरे के संबंध में जो तुम्हारी धारणा है वो भी तुम्हारी धारणा है। दूसरे को मित्र मान लेते हो, मित्र हो जाता है। शत्रु मान लेते हो, शत्रु हो जाता है। तुम्हारी मान्यता ही। और अपनी मान्यताओं को गिरा देना, अपनी मान्यताओं से मुक्त हो जाना, संसार से मुक्त हो जाना है। संसार बाहर नहीं है तुम्हारे देखने के ढंग में। मैंने सुना है एक दिन बैठा समुद्र तीर पर, सुन रहा था बुलबुले की मैं कथा। एक कागज की दिखी किस्ती तभी, थी खड़ी जिसमें पहाड़ों की व्यथा। बोझ इतना धर मुझे अचरज हुआ, चल रही है किस तरह यह धार में। हंस कहा उसने, चलाती चाह है, आदमी चलता नहीं संसार में। चाहे खींचे लिए जाती है। तुम दुख में हो, तुम दुख में ही जीते हो। चाहे कहती है कल सुबह सूरज उगेगा, थोड़ी रात और है गुजार दो। फिर कल यही दोहरता है, फिर तुम अंधेरे में जीते हो। चाहे कहती है कल सूरज उगेगा, थोड़ी देर है अंधेरे में, सूरज की आशा में गुजार दो। चाहे सपने देती है और जीवन के सत्य को तुम झुटलाए चले जाते हो। तुम्हारे स्वर्ग की आकांक्षा तुम्हारे मौजूदा नरक को भुलाने का उपाय है, और तुम्हारी आने वाली सुबह कभी ना आएगी, क्योंकि तुम्हारे आने वाली सुबह से सत्य का कोई संबंध नहीं। तुम्हारे आने वाली सुबह में और घनी रातों का आना निश्चित है, क्योंकि चाह से भरा मन और नए नरक बना लेगा। करना क्या है? जागकर जो मौजूद है उसे देखना है। काश तुम मौजूद हो जाओ तो दुख अपने आप विसर्जित हो जाता है। जो भी जागा उसने दुख नहीं पाया। जो भी जागा उसने समझा कि दुख मेरी ही आकांक्षाओं की छाया थी। ऐसा समझो कि तुम धूप में खड़े हो और तुम्हारी छाया बनती। अब तुम इस छाया से भागते फिरो, बच न पाओगे। धूप में खड़े हो, छाया बनती ही रहेगी। तुम किसी साये में विश्राम करो, छाया खो जाएगी। तुम किसी वृक्ष के तले बैठ जाओ, छाया खो जाएगी। धूप में तो भाग के भी भाग ना सकते थे, छाया पीछा करेगी। लेकिन साये में बैठ के भी छाया से मुक्ति हो जाती। मूर्छा में भाग भाग के तुम दुख से बच ना पाओगे। जाग के बैठ भी जाओ तो दुख से छुटकारा हो जाता है। बुद्ध बैठे हैं बोधि वृक्ष के तले। दुख से भागने का सवाल ही ना रहा, दुख है ही नहीं। उस छाया में दुख का साया खो गया है। तुम भागे जा रहे हो, धूप ताप से भरे, पसीने से लथपथ।
खून को पसीना करते हो पूरे जीवन, हाथ में लगता क्या है, हाथ में आता क्या है? आखिर में हाथ खाली के खाली रह जाते। तुम्हारे ही नहीं, सिकंदरों के भी खाली के खाली रह जाते। आखिर में जिंदगी भर की दौड़ धूप के बाद मौत हाथ लगती। रोज तुम ये होते भी देखते हो, हर घड़ी कोई न कोई मर रहा है, हर घड़ी कोई न कोई फूल मुरझा रहा है, हर घड़ी कोई न कोई वृक्ष सूखा जा रहा है। चारों तरफ मौत ने तुम्हें घेरा है। अर्थी निकल जाती है तुम्हारे सामने से, तुम दो आंसू भी रो लेते हो उसकी सहानुभूति में, पर तुम्हें याद नहीं आती कि ये तुम्हारी ही अर्थी की खबर है। ये मौत किसी और की नहीं, ये मौत तुम्हारे ही पते पर आई है। ए डाकिये ने किसी और के द्वार पर दस्तक नहीं दी, डाकिये ने तुम्हारे ही द्वार पर दस्तक दी है। हर मरती हुई अवस्था में, हर मृत्यु की घटना में तुम अगर थोड़े जाग के देखो तो तुम पाओगे तुम्हारे जीवन का सार निचोड़ क्या है। यही कि थोड़ी देर अबेर मर जाओगे, यही कि कदम चलते चलते रेंगते रेंगते मौत की मंजिल पर पहुंच जाओ। ये भी कोई पहुंचना हुआ? ये कोई बात हुई? ये जीवन तो बड़ा बेसार हुआ, ये जीवन तो बड़ा बेरंग हुआ। ये जीवन सच्चा नहीं हो सकता। इस जीवन को कहीं तुम चूक ही गए। तुम्हारे पास ठीक ठीक को देखने की आंख ही शायद नहीं थी। तुमने गलत देखा, वही गलत तुम्हें मृत्यु में ले आया। जिन्होंने ठीक देखा वो अमृत में जाग गए। ठीक देखने का अर्थ है जो मौजूद हुए। मौजूद होने की कला का नाम ध्यान है। और तुम हजार कोशिशें कर रहे हो कैसे अपने को भुला दो। तुम्हारी सारी चेष्टा यही है, कैसे अपने को भुला दो। जितनी देर तुमने अपने को भुलाया उतनी देर ही गंवाई। उतनी देर में तो अमृत के स्रोत खोजे जा सकते थे, उतनी देर में तो भूमि की और परतें तोड़ी जा सकती थी, उतनी देर में तो जीवन की ऊर्जा और करीब आ सकती थी, जल स्रोत करीब लाए जा सकते थे। लेकिन आदमी का सारा जाल भुलाने का है। कभी गलत ढंग से बुलाता है, कभी ठीक ढंग से बुलाता है, लेकिन अब बुलाने में भी क्या गलत और ठीक। कभी शराब पी के भुलाता है, कभी संगीत सुन के भुलाता है, कभी वैश्यालय में बुला लेता है, कभी मंदिर के पूजा पाठ में। ये जो भूलने की निरंतर प्रक्रिया चल रही है, इसे तोड़ना होगा। ये श्रृंखला तुम्हारी कब्र को तो बनाएगी, तुम्हें मिटा जाएगी। भूलना नहीं है, जागना है। और बड़े आश्चर्य की बात है कि अगर तुम्हें यह ख्याल आ जाए तो दुख से ज्यादा जगाने वाली और क्या सुविधा चाहते हो। दुख जगा सकता है। जिन्होंने दुख को जागने की कुंजी बना ली, उन्होंने दुख को तप कहा। दुख का दंश ही चला गया। दुख की भी सीढ़ी बना ली, दुख पर भी चढ़ गए, दुख पर भी यात्रा कर ली, दुख की भी सवारी हो गई। अभी दुख तुम पर सवार है। तुम भूल ही गए हो कि दुख तुम्हारे छाती पर बैठा है, तुम्हारे कंधों पर बैठा है, तुम्हारे सिर पर बैठा है। तुम उसके बोझ के नीचे दबे जा रहे हो। बुद्ध पुरुषों ने दुख को भी सवारी बना ली, वो उस पर सवार हो गए। क्या मतलब है मेरा मतलब है कि उन्होंने दुख को जागने के राह पर काम में ले लिया। और ध्यान रखना, जब तुम जिसे सुख कहते हो होता है तो जागना मुश्किल होता है, क्योंकि सुख में तो आदमी
सुख की शराब में डूब जाता है। सुख में तो मजे से भूल जाता है, सब अपने को भी भूल जाता है। लेकिन दुख में, दुख का कांटा गड़ता है। पैर में कांटा गड़ता हो कैसे भूलोगे? सिर में दर्द हो कैसे भूलोगे? पीड़ा हो तो भूलोगे कैसे? पीड़ा हो तो भूलने के लिए बड़े उपाय करने पड़ते हैं, तब भूल पाओगे। सुख में बिना उपाय के भूल जाते हो। शायद सुख की आकांक्षा तुम इसलिए करते हो कि बिना उपाय के भूलने की सुविधा मिल जाती। जब तुम सुख नहीं खोज पाते तब तुम विस्मरण के दूसरे उपाय खोजते हो। लेकिन क्या जिंदगी का सार निचोड़ यही है कि तुम अपने को भुला दो? तो ये तो हुए न हुए बराबर हुआ। जागना, भुलाने की चेष्टा बंद करना। जब दुख आए उसे देखना। जब दुख आए तो बैठ के उसका निरीक्षण करना। जब पैर में कांटा चुभे और पीड़ा तुम्हारे प्राणों में लहराने लगे तो भागना मत, उसका सत्संग करना। कहना पीड़ा आ गई, रुक, हम तुझे भर आंख देख लें। उसके चारों तरफ परिक्रमा करना, जैसे मंदिर में परिक्रमा करते हो। उसे हाथ में लेकर देखना जैसे हीरे जवाहरात को देखते हो। दुख के पारखी बनो, उसका विश्लेषण करो। कैसे आया, कहां से आया, क्यों आया? और तुम दुख का विश्लेषण करते करते ही पाओगे, दुख को देखते देखते ही पाओगे, एक दूरी आ गई तुम में और दुख में। दूर कहीं दूर पड़ा रह गया, बड़े फासले पर। अलंग खाई है तुम्हारे और